अल्लाह से बेहतर दोस्त इंसान का कोई हो ही नहीं सकता। अल्लाह से दोस्ती करने का तरीका सिर्फ एक ये है कि आप अल्लाह से बातें किया करें। अल्लाह एक ऐसा दोस्त है, अल्लाह एक ऐसा वली है जो आपको सबसे ज्यादा समझता है। आपकी प्रॉब्लम को जितना आप महसूस कर रहे हैं वो उसकी इंटेंसिटी को समझता है। एंड इसके बारे में एक बहुत फेमस कोट है कि अल्लाह की मोहब्बत के सिवा हर चीज को जवाल है। अल्लाह सबकी असलियत दिखा देता है, मोहब्बत की भी और हर रिश्ते की भी। और फिर अल्लाह सब कुछ दिखा के बंदे से पूछता है कि बता मेरे सिवा कोई है तेरा।